morning, everyone present here. I hope that the seminar will be productive and contributive, and the next few hours will be enjoyable and fruitful to you all. Now, I would like to call upon stage Nourin, third year history honors student, to give a brief introduction of Sir Lieutenant Colonel Saurav Pandey, and he is also a former Zakir Hussain Delhi College student. A very warm good morning to one all. Today, I feel immense pleasure to introduce you to Lieutenant Colonel Saurav Pandey. Let me introduce Saurav Pandey, a former student. He's a Lieutenant Colonel, serving Lieutenant Colonel, posted in Pune. Right. Sir, Lieutenant Colonel Saurav Pandey is a former student of Zakir Hussain Delhi College, having done his graduation in Psychology of Honours in 1994. He pursued his master's in social work from Delhi University, during which he cleared his SSB and got commissioned as Indian Army officer. He has served in various parts of India, ranging from Jammu and Kashmir to northeastern states. Sir Pandey has also been a part of Operation Vijay, Kargil, in Pune sector, Operation Parakram, and Operation Rhino. He has been immensely working against terrorists across Bhutan. He has also done a staff appointment in Formation Headquarters and served in United States and Headquarters in Lebanon. With his unique ability, he has also served in desert sector of Bikaner, Jaisalmer, as well as high altitude areas of East Sikkim and Tawang. For his meritorious service, he has been awarded twice by Indian Army and once by UN Force Commander. Sir has also been an enthusiast of music and creativity. I, on behalf of entire Zakir Hussain family, welcome you, sir, on this beautiful occasion. Thank you. Now, I may request Lahm, third year history honors student, and Prajwal Kumar, first year history honor student, to felicitate Sir Lieutenant Colonel Saurav Pandey with a bouquet. Now, may I request senior under officer Munish, Rana and Muniba, first year history honor student, to felicitate Sir Lieutenant Colonel Saurav Pandey with a bouquet. Now may I request Sir Raheman, Dr. Raheman, to felicitate Sir with a memento. Us with few words on career in arms. So am I audible at the back? Can you see? Can you hear me at the back? Yes, sir. Great. So how many of you have seen the movie Uri recently? I see, a very few people. I thought a bulk of you would have seen this movie already. Firstly, do you want me to speak in English or in Hindi? Or both? Bahut badhiya. So, kyunki mujhe pata hai, main Zakir Hussain College mein 1991 or 94 tak mein tha yahan pe, and it was a great pleasure to be here during those times, and back here again in 2019. So I think I almost 25 years now, and though I have been coming beech beech mein main aata raha hu, lekin 25 saal ke baad is stage pe aur is platform pe khada hua hu, uski thodi si history main dunga thodi der baad, aapko bhi maza aayega aur mujhe bhi.
लोगों ने उरी मूवी बहुत कम लोगों ने देखी है. बॉर्डर पिक्चर देखा होगा किसी ने? गुड गुड. तो अभी अगला मूवी जो है अपना उरी का टारगेट बराबर. फिर क्योंकि उसमें जिन जिन लोगों ने देखा होगा उरी उससे पूछते हैं हम कि हाउ इज द जोश. वाओ दैट्स गुड. हाउ इज द जोश? यो दैट इज मोर लाइक इट. सो ये जोश होना चाहिए, ये जज्बा होना चाहिए हमने अंदर में. और जिस दिन ये आपके अंदर ये जोश और जज्बा जागेगा उस दिन से आपकी जिंदगी बदल जाएगी. It will change. It will change forever. I remember myself when I came here to Delhi. I did my schooling from a place called Prashanti Nilayam Puttaparthi in Andhra Pradesh. And there's a school of, a mission school, Sri Satya Sai Higher Secondary School. And before that I belonged to a place called Sindri in Jharkhand. So after that, once I finished my 12th, I ventured out here in Delhi. It was against the wishes of my parents because they didn't want me to be out here. And I landed here, and as chance would be, as luck would be, I happened to encounter a very good and significant personality in those days, Raheman sir. So that was a... Thank you, sir. And it gives me immense pleasure. मेरे को इतनी खुशी होती है इस बात को बताने में आप लोगों को कि मैं 1991 में जब मैं इस कॉलेज में आया और मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता था बिकॉज उस समय ये माहौल नहीं होता था जो आज आप देख रहे हैं. कर्टसी टू दी फैकल्टी आउट हेयर, रहमान सर एंड ऑल. इतना डिसिप्लिन इंस्टिल्ड है यहाँ पे. उन जमाने में ये नहीं हुआ करता था. आई विश समबडी वॉज देयर उस जमाने में कि कोई अगर होंगे जो मतलब स्टूडेंट्स हों या कोई और हो तो उनको पता होगा कि हमारी क्या स्ट्रगल रही है उस ज़माने में और अब कितना चेंज हो गया है. एंड आई रिमेंबर माई सेल्फ, मैं साइकोलॉजी ऑनर्स में एडमिशन मिला, वो भी बड़े अच्छे से तो नहीं मिला था लेकिन कोशिश प्रयास जारी रही थी. एंड उसके बाद वी वेयर पार्ट ऑफ यू नो दी कॉलेज एनी एक्टिविटी यू नेम सौरभ पांडे इज टू बी देयर. अगर कोई स्पोर्ट्स का इवेंट का हो रहा है कुछ छोटा मोटा उसमें हूँ, कल्चरल एक्टिविटीज उसमें हूँ, स्पीचेस देनी है उसमें हूँ, इलेक्शन आ गया चलो भाई सौरभ पांडे उसमें भी आ गए, एंड पढ़ाई में भी सौरभ पांडे इज देयर. सो व्हाट आई वांटेड टू से इज आई एम नॉट बोस्टिंग अबाउट माय सेल्फ बट व्हाट मैं बताना चाहता हूँ कि आपको एक होलिस्टिक पैकेज में रखना है अपने आप को. यू हैव गॉट दी अपॉर्चुनिटी टू बी अ होलिस्टिक पैकेज फॉर योर सेल्फ. भगवान और ईश्वर या अल्लाह जिसको हम लोग सब मानते हैं या कुछ हो सकता है नहीं मानते हो, दैट्स अ डिफरेंट इशू ऑल टुगेदर. वो आप लोगों के अंदर में इतनी क्षमता उन्होंने दी है दैट यू कैन गो बियॉन्ड योरसेल्फ. आप इतनी दूर तक जा सकते हैं और इतना कुछ अचीव कर सकते हैं उस इस दौरान. ये 1991 से 94 में मैंने सीखा था. 3 साल वो मेरे फॉर्मेटिव ईयर्स थे. नाउ ड्यूरिंग दोज फॉर्मेटिव ईयर्स विच इज आई सेड द बिगिनिंग ऑफ माई कॉलेज, द पीरियड जहाँ पे मेरे को इतनी जोश इतनी एनर्जी इस कॉलेज ने दी, इस डिपार्टमेंट ने दिया, जाकिर हुसैन कॉलेज का साइकोलॉजी डिपार्टमेंट, जहाँ मैं अपने आप की जो एबिलिटीज हैं उनको जज कर पाया. आई कुड सी व्हाट आई एम मेड फॉर. अनलेस यू अंडरस्टैंड योर कैपेबिलिटीज यू विल नॉट बी एबल टू रिफ्लेक्ट इट टू द सोसाइटी. जो जोश और एक्साइटमेंट की मैं बात कर रहा हूं वो आप में भी है. ओनली थिंग इज दैट इट हैज टू बी टेकन अप. यू हैव टू अंडरस्टैंड अपने आप में ये देखना है कि आप किस चीज के लिए बने. हर इंसान यहाँ पे आर्मी ऑफिसर नहीं बन सकता. कुछ आर्मी में जाएंगे, कुछ आईपीएस बन सकते हैं, कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में जाएंगे, कुछ लॉयर्स बनेंगे, कुछ अपनी अपनी दिशाओं में जाएंगे, एमबीए करेंगे एक्सेट्रा एक्सेट्रा. So God has given you this opportunity to understand what are you made for. Try. ये कैसे messages मिलेंगे आपको? How will you get to know that? First and foremost, if you have, आप लोग में से कितने लोग बहुत पढ़ते हैं किताबें? मैं हर gathering में पूछता हूँ. हम अपने officers से भी पूछता हूँ. मैं Indian Army के एक elite institution में जिसको कहते हैं MI स्कूल, उसमें मैं सीनियर इंस्ट्रक्टर रहा हूँ
और वहाँ पे मैं हर एक से पूछता हूँ आप लोगों में से कितने लोग कितनी किताबें पढ़ते हैं, कि यहाँ पे कोई भी ये बताएगा कि अभी रिसेंटली उन्होंने कोई एक बुक पढ़ा है। दिस इज व्हाट आप अपने अंदर झांक के, दिस इज नोन एज इंट्रोस्पेक्शन, अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट कीजिए। जो आम इंसान को क्रीम से सेपरेट करता है वो यही है, आप कितना पढ़ते हैं। किताबी ज्ञान सबके पास है, साइकोलॉजी की किताब पढ़ूंगा मैं और आप केमिस्ट्री हिस्ट्री एक्सेट्रा एक्सेट्रा पढ़ते रहेंगे, बट अदर देन दैट व्हाट आर यू रीडिंग, दैट विल डिटरमिन योर डेस्टिनी योर फ्यूचर। सो रिमेंबर दैट, नेवर फॉरगेट दैट। मैंने किताब के नाम का नाम इसलिए लिया बिकॉज देयर इज अ बुक, देयर इज अ राइटर एज अ थिंकर एंड ही इज नोन एज पॉलो कोएलो, उनकी किताब है अल्केमिस्ट। अल्केमिस्ट सेज इफ यू वांट समथिंग फ्रॉम द बॉटम ऑफ योर हार्ट द होल वर्ल्ड विल कनाइव टू गिव यू दैट। इसी डायलॉग को शाहरुख खान ने अपनी मूवी में भी इस्तेमाल किया था, सारी कायनात आपको वो चीज़ दिलाने में लग जाती है वगैरह वगैरह व्हाटएवर। सो जस्ट रिमेंबर दैट इफ यू वांट समथिंग फ्रॉम द बॉटम ऑफ योर हार्ट, अगर दिल से आपको चाहिए कोई चीज़, दिल से मुझे आर्मी ऑफिसर बनना है या दिल से मुझे लॉयर बनना है या दिल से मुझे कुछ भी बनना, कोई रुकेगा नहीं, सारी दुनिया आपके साथ लग जाएगी आपको वो चीज़ अचीव कराने में। नाउ इसी से मैं कोरिलेट करूंगा कपल ऑफ इंसिडेंट्स इन द आर्मी। 1996 में मैं कमीशन हुआ था, 94 में मैं यहाँ पढ़ाई किया, 94 से 95 आई वॉज डूइंग एम ए सोशल वर्क इन दिल्ली यूनिवर्सिटी, और उसी दौरान मैंने आई एम ए क्लियर किया एंड आई वेंट फॉर ट्रेनिंग। 96 में मैं कमीशन हुआ एंड कमीशन होते ही सबसे पहले मैं जम्मू एंड कश्मीर में चला गया ना। जम्मू एंड कश्मीर सुनते ही नॉर्मल लोगों को, नॉर्मल जो रेस्ट ऑफ इंडिया है उसको लगता है यार पता नहीं कहाँ है, कुछ बोलते हैं जन्नत है, एक्चुअली इट्स अ हेवन, हेवन ऑन अर्थ। एंड दोज हु आर देयर फ्रॉम जे एंड के दे नो व्हाट इज जे एंड के, एक्चुअली इट इज़ ब्यूटिफुल, उसके जैसा कोई जगह नहीं हमारे हिंदुस्तान में, लेकिन वहाँ माहौल ठीक नहीं। और माहौल किस लिए ठीक नहीं है, बिकॉज ऑफ अस, हमारा इन्वॉल्वमेंट नहीं है वहाँ। ट्राई एंड इन्वॉल्व योरसेल्फ, बिकॉज इफ यू आर नॉट इन्वॉल्विंग इन योर एनवायरनमेंट हाउ विल यू लुक आफ्टर इट, राइट। इतनी सारी स्टेट्स हैं, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हैं, नॉर्थ ईस्ट में कितनी स्टेट्स हैं, हाउ मेनी ऑफ यू कैन टेल दैट, गुड। एंड वन मोर सिक्किम, हाउ मेनी ऑफ यू हैव बीन टू नॉर्थ ईस्ट, okay good, that is because you are in the NCC, right? Yes sir. Good, dekho you should know about it, that is known as diversity. So I was talking about one small incident which was there when we went to JNK and then subsequently when I went to Northeast for all my operational works. So jab main in operational works mein jab jata tha to jo jazba jo tha hamare andar mein ek yahi tha, pehle to army officer banna, और आर्मी ऑफिसर बनने के बाद एक जज्बा था कि कैसे मैं अपने देश का नाम सबसे ऊंचा रखूंगा। व्हेन यू टॉक ऑफ आर्मी, आप बात करते हैं इंडियन आर्मी, किस इंडियन आर्मी, भारतीय सेना की बात। मैं यहां पे आपके सामने बात कर रहा हूं, किसको रिप्रेजेंट कर रहा हूं, भारतीय सेना को। लेकिन भारतीय सेना के अंदर में जाएंगे तो भिन्न भिन्न अंग हैं, वेरियस पार्ट्स ऑफ द आर्मी इज अवेलेबल। आर्मी में इन्फेंट्री है, आर्टिलरी है, इन्फेंट्री इज दी आर्टिलरी इज तोपखाना। सो दुश्मन अगर आपको अटैक करना है दुश्मन के ऊपर तो फुट सोल्जर्स चले जाएंगे, लेकिन उधर से गोलियां चलेंगी तो सारे मारे जाएंगे, तो यू नीड टू प्लास्टर देम फर्स्ट। सो पहले आप अपनी आर्टिलरी की शेलिंग करेंगे उनके ऊपर ताकि उनका सर छिपा रहे हो बाहर नहीं निकले, एंड देन दी इन्फेंट्री गोज एंड अटैक्स। आर्मर्ड है which consists of tanks, उसके अलावा बहुत सारे और असले होते हैं हमारे पास, जैसे सप्लाई, जैसे ऑर्डिनेंस, जैसे EME engineers, all are there. These are the various fields in the army which you can think of, and likewise I used to always think about that. So I was representing my own self. Now where am I? I am from the MI.
So MI has a separate role to play in the Indian Army so as to give the cover. Cover dena hai bahut zaruri hai. Hamare analysis pe bahut zor hota hai. Analysis agar aap legal parlance mein jayenge to wahan pe bhi facts hote hain, assumptions hota hai, then analysis hoti hai. Then you can come arrive to a conclusion and then complete a case. Likewise, it is in the MI maybe ya kisi bhi cheez mein agar aapko information chahiye. Information building is very, very important. आपके पास information है तो आप information के बदौलत अपने success को अंजाम दे सकते हैं. Somebody out here wants to go into, say, the IAS or IPS. He has to have an information for that. So likewise, all these things keep on happening again and again. Anything? There was a phone was ringing. Don't worry, I think if this is my one is vibrating. No, sir. Don't worry. So, getting back to the place where I was, what I was thinking and doing at that time, उस दौरान जब ये 1999 में हम लोग वहाँ पे JNK में operations में थे involved, तब ये कारगिल की घटना घटी थी. और कारगिल में ये जो घटना घटी उसका इफेक्ट्स था वो अलग अलग सेक्टर्स में था. दिस अ प्लेस कॉल्ड पुंछ, रजौरी, ऑल दीज प्लेसेस वेयर कॉन्स्टेंटली अंडर थ्रेट, लॉट ऑफ बम्बार्डमेंट्स एक्सेट्रा वर गोइंग ऑन. दैट वाज द प्लेस वेयर आई वाज पोस्टेड. सो वंस आई वाज देयर, मेरे टारगेट्स क्या थे? टू गेट इंफॉर्मेशन बिफोर the Pakis could come inside, we should have an information so that our troops are ready to counter or carry out a counter attack on them. So this was my role, and for that I was placed over there. So my objective at that time was nothing else. Main ye nahi soch raha tha ki mere Zakir Hussain college mein kya ho raha hai, mere ghar pe kya ho raha hai, ya mere friends ke sath kya ho raha hai. Mera objective clear tha. Aim was simple, to get information about the forces who are going to come to carry out an attack on us so that my army can carry out a counter attack. That was my objective. Wo mera aim tha us samay ka, uddesh, mudda. Isi prakar se aapka jo uddesh hai, aim hai, crystal clear hona chahiye. I am here, mera kaam ye karna. मुझे ये देखना है, मुझे इस एरिया में जाना है. Can I have some silence please out here? Please maintain a bit of silence. So now, how does that happen? When you think about that, you'll have, why are we looking at army? I'm here to give you a lecture as to why army, right? Army as a career, you would like to know why army as a career. Think about it. क्या मैं आर्मी के लिए बना हूँ? क्या मेरा शरीर उस तरीके का जो प्रेशर है उसको लेने के लिए सक्षम है? क्या मैं एक्सट्रोवर्ट हूँ, इंट्रोवर्ट हूँ? क्या मैं खुल के सबसे बात कर सकता हूँ? सिर्फ भागने दौड़ने और फिट रहने से नहीं होता है, बल्कि अपना दिमाग को भी ओपन रखना होता है. एंड दैट्स वाई गेटिंग बैक टू द पॉइंट that you should do extra reading. Read about the world. International news, very important. अब आप यहाँ पे हो, अगर if I have to give a lecture, से हम अपने आप को compare करते थे जब हम यहाँ पे पढ़ते थे. मेरे post classmates थे हिंदू कॉलेज में, एंड स्टीवंस में थे, स्टीवंस रादर एंड हंसराज में, उनसे compare करते. You go and ask them, which is the latest book that you have read, he will name one. कोई ना कोई नॉवल बताएगा, सर आई वाज रीडिंग दिस, सर उसके पहले मैंने ये पढ़ा है, उसके पहले ये पढ़ा है. सो देन आस्क हिम अबाउट इंटरनेशनल डॉक्ट्रिन, ही विल टेल यू एवरीथिंग अबाउट राइट फ्रॉम आवर कंट्रीज अराउंड अस, नेपाल, भूटान, म्यांमार, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान एंड अप टू अमेरिका, व्हाट इज हैपनिंग देयर. सो वी एज स्टूडेंट्स वी शुड नो, बिकॉज ऑल दीज थिंग्स दैट यू रीड नाउ, आज आप पढ़ोगे, ये आपको एंट्रेंस एग्जाम्स में हेल्प करेगा. एक दिन में एंट्रेंस क्लियर नहीं होता. फिर आप बोलो ग्रेजुएशन करने के बाद मैं पढ़ाई करके फिर एंट्रेंस दूंगा, यू वुड हैव लॉस्ट आउट इन योर एज, राइट? सो टू गेट इनटू द आर्मी यू हैव टू थिंक
क्या मैं आर्मी के लिए बना हुआ हूँ? अगर मैं बना हुआ हूँ तो फिर मुझे क्या करना है? क्या मेरे में वो क्षमता है? मैं मोटिवेटेड हूँ, मैं जा सकता हूँ, मैं कठिनाइयों को सामना कर सकता हूँ? क्योंकि आर्मी मतलब ये नहीं कि आज पढ़ाई कर ली और आर्मी में घुस गए और उसके बाद पढ़ाई ख़त्म, नहीं, उसके बाद तो आपकी पढ़ाइयों का सिलसिला चालू होता है, शुरू होता है, एक स्ट्रीम मिलेगा, इन्फेंट्री वाले को मिलेगा, सो ही हैज़ टू डू इन्फेंट्री के कोर्सेज करने पड़ेंगे, हथियार है, LMG है, लाइट मशीन गन, देखने में बड़ा अच्छा लगता है ना, वो लोगों ने मूवी देखी होगी रैम्बो और एक्सेट्रा एक्सेट्रा, हिंदी में बड़ी सारी पिक्चरें उठाए एक हाथ से इधर से, वो क्या कहते हैं बुलेट्स का वो पूरा से बेल्ट होता है और एक हाथ से वो एक्चुअली नकली होता है, लियो टॉयज टाइप का कुछ होता होगा, बट एक्चुअली आपके एक हाथ से तो उठेगा 5-6 किलो का वो हथियार होता है। मैं भी इसी खुशी में जब गया था आर्मी में तो बस गोलियां चलानी है, तो गोली चलाने से पहले आपने बड़ा सारा मेहनत करना होता है, हथियार को खोलना जोड़ना सीखने में 10 दिन निकल जाते हैं, भैया एक बार तो चलाने दो यार, तो उस्ताद हमारा उसको रगड़ा मार करके जो NCC वालों को ज़्यादा पता होगा, फिर मैगजीन भरो, अरे मैगजीन भी होता है, आई वॉज शॉक्ड, क्योंकि हमें तो पता ही नहीं था, हमें पता नहीं कहीं से आता होगा मैगजीन भरी भराई आती होगी, नो भाई यू हैव टू फिल देम, सो दिस इज हाउ यू गेट मोटिवेटेड टू डू अ पर्टिकुलर जॉब एंड कीप ऑन गोइंग ऑन एंड ऑन एंड ऑन एंड कीप ऑन फायरिंग एंड डूइंग दैट, सो दैट्स हाउ यू गेन इन दिस पर्टिकुलर फील्ड। ना वन मोर थिंग विच आई वॉन्टेड टू टॉक अबाउट, आर्मी में कैसे आना है, मोबाइल फोन सबके पास है, एक पैरामीटर मैं आपको बता सकता हूँ कि यहाँ से चूंकि वी विल ग्रेजुएटिंग यहाँ पर ग्रेजुएट हो जाएंगे, ग्रेजुएशन के बाद सबसे आसान स्ट्रीम है इंडियन मिलिट्री अकेडमी में जाना, वंस यू गो इन टू इंडियन मिलिट्री अकेडमी रास्ता खुल जाता है, 1.5 साल की ट्रेनिंग होती है नॉर्मल एंट्री की एंड 1.5 साल के बाद यू बिकम अ जेंटलमैन एंड ऑफिसर, आपकी चॉइस ऑफ आर्म्स होती है, उसमें आपको इन्फेंट्री आर्टिलरी आर्मर्ड कुछ ना कुछ मिल जाता है, सो उसमें कहते हैं एन ऑफिसर एंड अ जेंटलमैन, लिव अ लाइफ लेस ऑर्डिनरी, डू यू हैव इट इन यू, आजकल ये एडवर्टीजमेंट आता है, क्या आप में वो क्षमता है? नाउ दिस इज एज फार एज दी गाइज आर कंसर्न, पुरुषों के लिए, लड़कियों के लिए क्या है, OTA, वुमेन एंट्री स्कीम, नाउ लेट मी टेल यू जो जमाना आगे बढ़ रहा है उसमें वुमेन एंट्री स्कीम पे बहुत जबरदस्त जोर है, ऑल दी वुमेन हु आर गोइंग टू गेट इन टू दी आर्म फोर्सेस एज ऑफिसर्स विल डेफिनेटली बिकम कर्नल्स इन फ्यूचर, विल बी कमांडिंग अ यूनिट, एक यूनिट को कमांड करना, इन्फेंट्री यूनिट को कमांड करना, इससे बड़ा कोई अचीवमेंट इंडियन आर्मी में नहीं हो सकता, आपके अंदर में 1,000 लोग होते हैं और आपके इशारे पे वो 1,000 लोग अटैक लॉन्च कर सकते हैं, दैट इज द टाइप ऑफ कंट्रोल एंड कमांड यू हैव एंड इतना लव एंड रिस्पेक्ट होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ये आप इंडियन आर्मी में आने के बाद सीख सकते हैं। उसके अलावा NCC एंट्रीज होती हैं, प्लस इफ यू आर इनटू लॉ देन यू हैव अ प्रोफेशन कॉल्ड जैक, जैक ब्रांच है हम, एंड वंस यू गेट इनटू दैट यू विल बी प्रैक्टिसिंग सुपरबली इनटू वेरियस केसेस ऑफ द आर्मी एट वेरियस लेवल्स एंड दैट एक्सपोजर इज ट्रेमेंडस फॉर यू इन द इंडियन आर्मी। नाउ एक दो कहावत हैं रॉबिन शर्मा की, No matter whatever happens to you, nobody can take away your education and your knowledge. अगर आपके पास education है, अगर आपके पास knowledge है, तो वो education और knowledge आपसे कोई छीन नहीं सकता. And you will be successful in life if you are going to put effort now, that is today. So make a plan for yourself. How you look yourself 5 years down the line. How are you looking yourself as an army officer? If yes, then मैंने ये चीज़ें करनी हैं. And this is applicable for both the genders. अगर मुझे army officer बनना है तो मुझे ये चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, ये मेहनत करना पड़ेगा. Now, one more small little success comes to those
who recognize and accept them. So if you are thinking of success, you need to work for it. I'll tell a small little incident when I was posted in Northeast, and I'll not go in detail. Pura detail mein to bata nahi sakta because classified nature ki baatein hoti hain hamari. लेकिन एक ऐसा ऑपरेशन था जिसमें हम लोगों को डिप्लॉय किया गया था और उस ऑपरेशन में दूसरे साइड टेररिस्ट ग्रुप्स थे जो कि दूसरी कंट्री में थे यानी भूटान में थे. नाउ वी नो दैट वहाँ पे हैं बट हम कुछ नहीं कर सकते, हम सिर्फ इंतज़ार कर सकते हैं. तो उसके लिए आपने खबर हासिल करनी है. खबर हासिल करने के बाद अपने जो दस्ते हैं जो आपके इन्फेंट्री के आर्टिलरी के उनको अपने प्लेस पे लगाना है. वंस दे आर इन प्लेस देन यू डू व्हाट वेट एंड वॉच. एंड इन दैट ऑपरेशन वी वर एबल टू एलिमिनेट नहीं बट अरेस्ट्स हंड्रेड्स ऑफ दीज टेररिस्ट्स एंड ऑल दीज टेररिस्ट वंस दे हैड सरेंडर्ड दे वर विद देयर फैमिलीज चिल्ड्रन. कहाँ की पॉपुलेशन थी वो? असमीज थे वो, हमारे अपने थे. इसलिए उनको अपने कंट्री में ले आया गया, उनको रीलोकेट और रिहैबिलिटेट किया. एंड द नेक्स्ट पोस्टिंग, मैं ये असम में गया था 2004 में. नेक्स्ट पोस्टिंग आई वेंट देयर इन 2009 एंड ड्यूरिंग दैट टाइम आई मेट अ फ्यू ऑफ देम एंड उनके चेहरे पे वो जो रौनक है वो देख के मतलब इससे अच्छी खुशी आप कभी नहीं मिल सकती. So that is an internal satisfaction that you get. So this is what I want you to understand. Agar main army ke liye bana hu to mujhe kya karna hai? And the way forward. Lastly, what is the way forward? Do you think that one person will make a difference? No. Somebody said no. How many of you say that ek bande se fark nahi padta? पड़ता है कि नहीं पड़ता है? एक एक बंदे से ही सारी आपकी जो है क्या कहते हैं मुट्ठियां बनती हैं. एक जरूरी है, एक उंगली बहुत जरूरी है. सो प्लीज वर्क टुगेदर. रिमेंबर दैट यू आर इन जाकिर हुसैन कॉलेज. इट इज अ वेरी गुड कॉलेज. यहां पर जो आपको अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी वो जिंदगी में आपको कहीं नहीं मिलेंगी. यू विल रिमेंबर थ्रू आउट योर लाइफ लाइक आई रिमेंबर. सेकेंड, you will never get such good teachers anywhere in this world. मेरे को आज तक तो रहमान सर ऐसा कोई नहीं. And I am very thankful to Lord, to God, that ऐसी personality के constant touch में मैं रहा हूँ. आज मुझे service करते हुए 1995 से आप समझ लो मैं गया हुआ हूँ आर्मी में. 2019 हो गया, 24-25 years. And I have not left him. Because a guru jo hota hai, the teacher is there, he always guides you, always will enlighten you with path. Wherever there is darkness, he has always helped me out. To the effect that I am very proud to tell you that is saal jo admissions ho rahe the first year mein, to mere bete ko yahi admission mila tha. The first admission he got here, Zakir Hussain College, and I was very thrilled. And sir was there to guide. और दैट्स अ डिफरेंट इशू दैट वो बाद में फिर उसको ही वेंट अवे टू जेवियर्स इन बॉम्बे. उसको मूवीज वगैरह में इंटरेस्ट है. सो बट द गुरु इज ऑलवेज गोइंग टू बी देयर, द टीचर इज ऑलवेज गोइंग टू बी देयर, द गाइड इज ऑलवेज गोइंग टू बी देयर फॉर यू. तो आपने ये चीज को दिमाग में रखना है, करियर बनाना है तो इसी प्रकार से. हाउ इज द जोश? ओके, थैंक यू. जय हिंद.